الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تعالى في شأن حبيبه جلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورجاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بزرگان ملت برادران اسلام معزز ماں و بہنوں اللہ جل شانہ و عم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا. بے پایا کرم ہے اس رب العالمین کا, اس نے اس پراشوب اور پرفتن دور میں اللہ والوں سے نسبت دی. اسی نسبت کے تحت ہم یہاں اپنی اصلاح کے لیے جمع ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا انسان کے ساتھ ایک منفرد اور عجیب معاملہ ہے. مولا بندے کے قریب رہنے کے باوجود بھی قریب رہنے کے تقاضے بندہ پورا نہیں کر سک رہا ہے, یعنی قریب رہ کر بھی قریب نہیں ہے. قریب رہنے کے باوجود بھی بندے اور مولا کے درمیان رابطہ صحیح نہیں ہو رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بندے سے مولا کیا چاہتا ہے بندہ آج تک اس کو نہیں سمجھے. مولا اگر اس کو پیدا کیے ہیں اس سے کیا چاہتے ہیں, ان کی کون سی چاہت اس سے وابستہ ہے, کس کام سے وہ راضی ہوتے ہیں, وہ بندہ نہیں سمجھا. اب بہت سے لوگ اللہ کو راضی کرنے کے لیے نمازوں کا راستہ اختیار کیے اور بہت سے لوگ
تسبیحات کا راستہ اختیار کیے، الگ الگ راستے اختیار کیے، یہ نہیں دیکھے کہ کیا یہ چاہت مولا کی ہے، یہ بھی ان کی چاہت سے الگ نہیں ہے، یہ بھی ان کی چاہت سے الگ نہیں ہے، ایک خاص چاہت ہوتی ہے، مقصد ایک الگ ہوتا ہے، مقصد الگ ہوتا ہے۔ اب جیسے ہم یہاں آئے، یہاں ہم چائے پینے کے لیے نہیں آئے، یا ہم اس کے ساتھ کچھ کھارا وغیرہ کھانے کے لیے نہیں آئے، مگر وہ بھی یہاں بلا ناغا انتظام کیا جاتا، پانی کا بھی انتظام رہتا، یہاں ہم آرام سے بیٹھنے کے لیے نہیں آئے، آنے کا مقصد ایک الگ ہے، اس کے ساتھ ضمنی بہت ساری چیزیں ہو جاتی، بہت ساری چیزیں ہو جاتی۔ اب اگر کوئی صرف یہ نیت سے آئے کھانے کے واسطے، تب بھی اس کو فائدہ ملے گا، مگر مقصد چھوڑ دینے کی وجہ سے جتنا فائدہ ملنا تھا، جو ملنا تھا وہ نہیں ملے گا۔ اب دیکھیے، ایک دور ایسا ہی ہے، پہلے کے لوگ زندگی میں کھیل کو ایک حصہ دیتے تھے، اب زندگی ہی کھیل ہو گیا۔ پہلے لوگ زندگی میں ہنسی خوشی کے لیے ایک وقت رکھتے تھے، اب پوری زندگی ہنسی ہو گئی۔ زندگی میں کھیل رہے یہ اچھا ہے، زندگی ہی کھیل ہو جائے یہ اچھا نہیں ہے۔ زندگی میں ہنسی ہے یہ اچھا ہے، زندگی ہی ہنسی ہو جائے یہ پھر بیکار ہے۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ، یہ دنیا ایک کھیل تماشا ہے۔ تو ایک مثال سے ہم سمجھے ہیں، اس طرح کی اور بھی مثالیں ہیں، جیسے ہم اپنے بچوں کو کسی مدرسے میں داخل کرتے ہیں، وہاں پر پڑھنے کا بھی انتظام رہتا ہے، کھیلنے کے لیے بھی گراؤنڈ کا انتظام رہتا ہے۔ بھائی یہ کیوں رکھے آپ، مدرسہ تو پڑھنے کی جگہ ہے نا، بچے کھیل رہے کیوں؟ وہاں کھیل کے لیے بھی انتظام ہے، لیکن کھیل مقصد نہیں ہے، مقصد الگ ہے۔ مقصد سے ہٹ کے بہت ساری چیزیں آس پاس کی ہوتی ہے، وہ اس مقصد میں معاون ہوتی ہے، مگر عین مقصد نہیں، اصل مقصد نہیں۔ اب تھوڑا اور مضمون کو آگے ہم چل کر دیکھیں گے، یہ کیوں مقصد نہیں ہے کہہ رہے ہیں ہم؟ عبادتوں میں لگ جانا فقط یہ مقصد نہیں ہے، صاف عرض کر رہا ہوں، بالکل عین مقصد یہ نہیں ہے، لیکن اس کو چھوڑ دینا بھی مقصد سے دور کر دیتا ہے۔ بعض لوگ اس کے دو پہلو لے لیے، اب ضرورت نہیں، جب چاہے نماز پڑھ لو، نماز وقت دیکھیں گے جب چاہے، نماز کی کیا ضرورت ہے، کون پوچھا ہے، کس کی نماز پڑھنا، کائی کو نماز پڑھنا، یہ بہت سارے جملے نکال دیے، نکال دیے تو پورے کو نکال دیے، اختیار کرے تو اسی کو اختیار کر لیے۔ جیسے اب یہ سوچ کر کسی مدرسے والے یا اسکول والے، بالکل کھیلنا ہی نہیں بچہ، بچے کھیلنا چھوڑ دیے، یہ جملے بیکار ہے، کھیلنا نہیں، بچہ پڑھ ہی نہیں سکتا ہو، یا صرف کھیل ہی کھیل رکھ دیے، اس کا خالی کھیلتے رہنا، یہ دو بھی عقل کے خلاف ہے، ضرورت سے زائد ہے۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ جو بندے سے چاہتا ہے، اگر صرف عبادت، یہ نماز، رکوع، سجدہ چاہتا ہے، تو اس طرح کی ایک قوم پہلے سے ہے ان کے پاس، انگنت تعداد میں ہے، وہ انگنت تعداد میں ہے، ان کو پسند، ان سے دل نہیں لگا، ان کا دل نہیں بھرا، ان کا دل نہیں بھرا ان کا۔ اب یہ سوال نہیں کرنا، یہ اللہ کو دل کا ہے، یہ بیکار قسم کے لوگ بہت نکل گئے آج، وہ یوٹیوب پہ، اس پہ، اس پہ، کبھی کسی کا صحبت میں نہیں بیٹھے، دین معلوم نہیں، کچھ نہیں معلوم، دو الفاظ کہیں سے پڑھ لیا آ کے بڑھ گئے، خیر اب یہ اس کے دلائل میں گئے، پورا مزہ خراب ہو جاتا۔ تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسی،
मेरे दिल में क्या है आप जानते हैं, आपके दिल में क्या है, आपके अंदर क्या है हम नहीं जानते। अंदर की बात को कहते हैं, दिल का मतलब कोई शय नहीं है, वो उसकी चाहत की एक सूरत है जिसको दिल का नाम दिए, वैसी कोई चीज नहीं दुनिया में। खैर, तो चाहत उनकी क्या है, उन्होंने क्या चाहते हैं, मैं एक जाते कामिल हूं, कामिल सिफात का रखने वाला हूं, मुझे ऐसी मखलूक की जरूरत है, एक ऐसे खल्क की जरूरत है जिसके अंदर कमाल ना हो। वो देखने के लिए वो इंसान को पकड़े, फरिश्ते सिर्फ इबादत कर लिए वैसे ठहर गए, क्या फायदा हुआ उससे। वो मौला चाहते हैं मेरे पास बहुत खजाने रखे हुए हैं, रिस्क के खजाने हैं, इल्म के खजाने हैं, मारिफत के खजाने हैं, हर तरह के खजाने हैं, उनके बारगाह में सब कुछ है, सब है, इबादत करने वाले हैं, रुकू करने वाले हैं, सजदा करने वाले हैं, क़ियाम करने वाले हैं, तस्बीह करने वाले हैं, हर तरह की इबादत करने वाले हैं, नहीं है तो उनसे दो हाथ उठा के मांगने वाला कोई नहीं है। फरिश्ते क्या मांगेंगे, जरूरत ही नहीं है उनको, मैं देने वाला हूं, मेरे पास सब है, पूरे खजाने हैं, मांगने वाला नहीं है उनके पास। एक ऐसी मखलूक होना, मांगना होने ठहरे, नमाज में ठहरते ही क्या करते हम, मांगने के जरिए शुरू करते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तुझी से हम मांगते हैं, तेरे सिवा किससे मांगना हो, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, मांग रहे अल्लाह सीधा रास्ता अता फरमा। सूरह फातिहा का एक नाम सूरतुद्दुआ है, शुरू करते ही उनके पास। अब मांगने का मतलब क्या है, जब बंदा अल्लाह की बारगाह मांगता है, गोया के वो अपने आप को फकीर बना दिया, अपने आप को मजबूर साबित कर दिया, अपने आप को मोहताज बना दिया, अपने आप को कमजोर साबित कर दिया, वो कमजोरी का इजहार दुआ के जरिए से कर रहा है, मेरे पास कुछ नहीं है, आप दिए तो है, उसकी जरूरत है। फरिश्ते कोई मांगने वाले नहीं, मांगने वाले की जरूरत है उनको, उनके खजाने में यही कमी थी, झुकने वाले की जरूरत है। फरिश्तों को वो चीज की तमीज नहीं है, इंसान को अल्लाह तबारक व तआला इसलिए पैदा करा, तुम्हारी जब भी हाजत कोई आती ना, फौरन मेरे तरफ पलटना, तुम मैं वो देखना चाहता हूं, तुमको किस हाल में भी रहो, तुम कहीं भी रहो, मैं वो चाहता हूं। अल्लाह तबारक व तो इससे मालूम क्या हुआ, अल्लाह का मंशा देने का जो मंशा है वो पहले से है, देने वाला पहले से है, मांगने वाला बाद में आया। अब कुरान करीम की यह आयत हम मुस्तकिल करीम से सुन रहे हैं, अब इसमें देखिए, यहां तक सुने, अब ये देखिए, अब ये आयत पर ज़रा गौर करें, क्या कुरान की हिकमत है इस सेटिंग में। उजीबु दावत दाई दादानी, पुकारने वाले के पुकार का जवाब देता हूं जब वो पुकारे। अब बताइए, पहले पुकारने वाला पुकारना या जवाब देने वाला पहले देना, पुकारने वाला पहले होना, पुकारने वाला पुकारा ही नहीं तो जवाब पे भी देना, पहले पुकारना ना फिर जवाब। अब हमारे कोई पुकारे थे, हम पलट के कहीं को देखेंगे, अब वो भी लोग हैं, हजार बार पुकारे बुलाए तो भी नहीं आते, अब क्या करेंगे, कुछ भी नहीं कर सकते, हजार बार। अब मोहब्बत की चीज है वो, अब मोहब्बत है तो पुकारने की जरूरत नहीं, अरे क्या है बोल के आते, क्या कि पुकारे जैसा देखा बोलेंगे, नहीं है तो क्या है, हजार बार पुकारे तो भी, अब वो काम है ये काम है बोल के चले आते। तो अल्लाह तबारक व ताला, ये मोहब्बत की चीजें हैं, ये मोहब्बत की दुनिया है, मोहब्बत नहीं है तो दुनिया में कोई शय नहीं। बन अब्द और रब के दरमियान जो चीज राज की है वो सिर्फ मोहब्बत है, वो ये दोनों को मालूम, किसी और को नहीं मालूम। मौला को समझा तो बंदा समझना, बंदे को समझा तो मौला ही समझना, तीनों दोनों में किसी को समझ में नहीं आता, किसी को समझ में नहीं आती बात। तो बात यह कर रहा था, तो यहां देखिए, पुकारने वाला पहले होना,
मगर इस आयत में अल्लाह ने जवाब देने वाले को पहले लाया, उजीबु दावत अद्दाई, मैं जवाब देता हूं जब पुकारने वाला पुकारता है। ऐसा नहीं होना ना, पुकारने वाला जब पुकारता है तो मैं जवाब देता हूं, ये नहीं फरमाया जवाब मैं देने वाला हूं जब पुकारने वाला पुकारता है। कौन किसको अपने तरफ रागिब कर रहा है? उजीबु दावत अद्दाई इजादानी उजीबु दावत अद्दाई, जुमला ऐसा होना था, अपने आप को रख दिया। ये बतला धाराए बंदे, तेरे पुकारने में देर है, मैं पहले से इंतजार में हूं कि तू कब पुकारेगा। तू कब पुकारेगा मैं देखने का तैयार हूं। ऐसा परवरदिगार जो बेनियाज है, उसको जरूरत ही नहीं किसी के पुकारने की, वो अलान का मकान है, उसके बावजूद भी उसका शौक क्या है, ये क्यों ऐसा कर रहा है, उसको एक पुकारने वाले की जरूरत है, एक पूछने वाले की जरूरत है। कोई ऐसा होना, पूछना बस। अब उसमें भी पूछने वालों में खुदगर्ज बहुत है, उन्हें क्या चाहते हैं, उनको पूछने वाला होना। हाँ, अब ये पूछने वाला कैसा हो गया, कुछ लेने के वास्ते पूछ रहा। ये आयत में अल्लाह तबारक व ताला जो देना है बंदे को उसका भी ऐलान कर दिया। अब कोई आकर ये कहे, अब अल्लाह ताला साहब बोल दिया ना, पुकारने वाला पुकारता है तो मैं उसकी हाजत को पूरी कर देता हूँ, जवाब दे देता हूँ। कितने ऐसे लोग हैं दुनिया में जो जमाने से दुआएं कर रहे हैं, कई दुआएं पूरी हुई इसने अब तक, अब किसको झूठा करार देंगे? मौरिद इल्जाम कौन है? अल्लाह का वो वादा है, ऐलान है, जबरदस्त अंदाज में अपने शायान शान ऐलान है, मैं जवाब देता हूं। पुकारने वाला बाद में है, जवाब देने वाला मुकदम है पहले। इतने तो बात हो गई, अब फिर कई दुआएं कबूल नहीं होना। वो लोग गिनती के नहीं है। उनकी देन क्या है मालूम, जो पूछा वो नहीं है, उनका जवाब उनका देना है। यार तो वो बंदे नहीं होते, वो हैवाना है वो। ये जो जिसको बोल रहे ना यार इबादी, इदा सालक इबादी बोल के, ये इबादी के वास्ते है, मेरे बंदे जो रहते ना उनके बारे में बोल रहे। मेरा जो बंदा होता वो ये नहीं देखता कि मैं जो मांगा हूं वो मिला या नहीं मिला, वो ये नहीं देखता। वो ये देखता है मैं उनको पुकारा, वो मेरे तरफ मुतवज्जो हो गए, बस मेरी मुराद पूरी हो गई। उनका पलटना है और क्या होना, उससे बड़ी कोई चीज है। अब एक कार मांग लिए, उन्होंने जो है नहीं दिए, दुआ बेकार गई, उसकी क्या हैसियत है? आप एक नजर देख लिए तो और क्या होना, आप एक नजर देख लिए तो उसके मुकाबिल में कोई शय कुछ कीमत रख सकती है? एक निगाहे नाज़े जाना कीमत ईमान मां, हमारे ईमान की कीमत क्या है? हशर के दिन कुछ भी नहीं, पूरे जिंदगी का मुजाहदे मशक्कत। ये जो बोल रहे हैं, बोलने वाला कौन है? हम जैसे नहीं, जिंदगी सब मशक्कतों में, मुजाहदों में, तकलीफों में गुजर गई, वो लाके पेश कर रहे हैं। ये सारी तकलीफ कोई चीज नहीं, आप एक नजर देख लो खाली, एक तरह एक बार पलट के देख लो, बस हमारे ईमान की कीमत मिल गई हमको, बदला मिल गया। वो जन्नत और दोजख वो बात की चीज है, वो बात की चीज है। एक निगाह आप देख लो कैसा है मेरा बंदा, ये मालूम नहीं होता। ये फितरत में इंसान, हम अगर बीमार हो गए, तकलीफ में, कोई हमको आके, कोई बड़े आदमी आके, हमारे शेख आके हमसे पूछे क्या है कैसा हाल है, 100 बार आना हो बीमारी, ताकि 100 बार उनकी तवज्जो आना, 100 बार उनकी तवज्जो क्या आते, 100 बार आए तो अच्छा है बीमारी। एक सहाबी रसूल का वाकया है, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते से जा रहे थे, बहुत ईमान अफरोज वाकया है, वही कोई चीज जमाने के नहीं आया है, जो तलब है
और उसका हिस्सा है। अब ये तरीका भी नहीं, बहुत ही माफ़ वाकया है। सरकार दो आलम सत्तम किसी काम के लिए बाहर तशरीफ ले गए थे, देखा कि रास्ते में एक गुलाम सड़क के किनारे पर बैठकर ज़ारो ख़तार रो रहा है, ज़ारो ख़तार रो रहा है। अब आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी रोते को अगर देखते, उसकी वजह मालूम किए बगैर, उसके दर्द का दरमा दिए बगैर आगे कभी नहीं जाते थे। और रिवायात में है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ज़रूरी और इंतहाई अहम काम के लिए जा रहे थे और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु वहाँ ठहर गए। हजरत बिलाल कहने लगे, या रसूल अल्लाह बहुत अहम काम है, जल्दी हमें जाना है। खामोश कर दिए उनको, अरे वो क्या बात है। तो वो गुलाम बोला, खैर आप तो जाइए, अब तो इसका तो बदल आप दे नहीं सकते, तो बात क्या है बताओ, कोशिश तो करेंगे। कहा कि मैं एक शख्स का गुलाम हूँ, मेरे को मटका देके भेजे पानी लाने के लिए, मटका टूट गया, वो जो मटका मशकीजा जो था वो टूट गया। अब जाऊंगा तो आखा की सख्तियाँ बर्दाश्त करनी पड़ेगी, न मालूम क्या सजा मिलती, नहीं मालूम। अब इसलिए बैठ के रो रहा हूँ। अरे इतनी सी बात है, हुजूर साथ ले गए, हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला ने पैसे दिए और कहा जाओ मदीने के बाजार को जाओ और वहां से एक मटका खरीद लाओ, अपने पैसे दिए। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला गए बाहर बाजार गए और एक मटका खरीद के लाए, दे दिए, अब ले लो मटका मिल गया, अब आराम से जाओ। तो वो फिर रोने लगा, कहने लगा सरकार मटका तो दे दिए मगर ताखिर जो हो गई ना मटका फूटने की वजह से मैं यहाँ बैठ के रोने लग गया, बैठ गया, अब ताखिर से क्यों आया, इसके बदले में सजा मिलेगी। अब इसका क्या करेंगे, मटका तो ला के दिए, वक्त कहाँ से लाएंगे, अगरचे के इख्तियार है वक्त भी लाने का, वक्त भी लाने का अगरचे के इख्तियार है, सरकार है द्वार, ठीक है चलो मैं तुम्हारे साथ आऊँगा और मैं तुम्हारी सिफारिश कर दूंगा, मैं गुजारिश करूँगा, माफ़ कर दो उनके, माफ़ कर दो बल्कि गुजारिश करूँगा उनके साथ भी। जाके देखे तो मालूम हुआ कि वो एक सहाबी रसूल है जिनका ये गुलाम है। अब आदाब है किसी के घर पे जाएं तो आदाब है पहले सलाम करना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैर बुयूतिकुम हत्ता तस्तअनिसू व तुसल्लिमू अला अहलिहा। जाओ तो पहले सलाम करना बाहर ठहर के। अब पहले ऐसे नहीं मारना शुरू कर देते, अब पूरा बिल सिस्टम आ गया, अब ऐसा बिल ला के रखते आदमी अंदर बेजार, अब वो भी शौक में बिल की घंटी बजा के रख लेते हैं, बिल होना हमारे घर को भी, उससे तकलीफ खुद उसको है, फिर वो खुद बेजार होते हैं ऐसा बिल लगाए क्यों। अब उसमें गाने के भी आ गए, अल्लाह की पना, कुरान कह रहा है सलाम करो बाहर ठहर के, ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ये तरीका इख्तियार करोगे तो तुम्हारे लिए बहुत कामयाब चीज़ है, खैर की चीज़ है। अगर नहीं आवाज आई वापस, तो अहकाम क्या है, सलाम करना, एक मरतबा सलाम का जवाब नहीं आया, दूसरे मरतबा, फिर तीसरी मरतबा, तीन मरतबा सलाम करने के बावजूद जवाब ना आए तो वापस चले जाना। दूसरी बात, सरकार द्वार सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम, कोई जवाब नहीं, फिर सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम, कोई जवाब नहीं, फिर सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम, तीसरे मरतबा सलाम करते दरवाजा खुल गया। सरकार दो आलम शासन देखा कि सहाबी है मेरा, पूछे कि क्या बात है, मैं तीन मरतबा सलाम किया, मेरी आवाज तुम नहीं सुने थे, मेरी आवाज नहीं सुने थे, मैं तुम्हारे घर पे आया, मेरी आवाज सुनते ही पहले ही मरतबा पहले ही सलाम पर दरवाजा खुलना था, क्या बात है, क्या तुम नहीं सुने, नहीं सुनने का सवाल नहीं, नहीं सरकार आप पहली मरतबा सलाम किए तो मैं सुना था,
दूसरी मर्तबा किए जब भी सुना था फिर क्यों नहीं खोले, फिर क्यों नहीं खोले? सहाबी कहते हैं या रसूल अल्लाह वजह यह है, पहली मर्तबा अगर खोल देता तो दूसरी मर्तबा आपका सलाम नहीं मिलता, दूसरी मर्तबा अगर खोल देता तो तीसरी मर्तबा सलाम आपकी सलामती मुझ पर, जिस पर अल्लाह सलाम कर भेजे दिन रात हर आन अपने फरिश्तों को लगा के रखे, वो मुझ कमीने के घर के घर पे आके सलाम करे, पहले ही मर्तबा खोल देता तो एक सलाम एक ही सलामती मिलती, दूसरी मर्तबा अगर खोल देता दूसरी सलामती मिलती, तीसरी मर्तबा इसलिए खोला कि मुझे मालूम था तीसरी मर्तबा सलामती मिलने के बाद अगर दरवाज़ा न खुले तो आप वापस चले जाएंगे, इसलिए फौरन खोल दिया। उनके किसी भी अमल को बुरा कहकर नशानदेही नहीं कर सकते। बदबخت और कमीने हैं वो लोग जो सहाबा के बारे में बातें करते हैं, उनके बाद बेअदबी के पहलू में भी कमाल दर्जे का अदब रहता, कमाल दर्जे का अदब रहता। तो ये सहाबा जब निकले तो सिफारिश की, तुम्हारा गुलाम है, मैं इसकी सिफारिश करने आया हूं। कहा कि या रसूल अल्लाह ये गुलाम नहीं है, कल तक गुलाम था, अब मेरे आखा है, मेरा आखा है वो, क्या किस्मत है इसको खरीदा मैं, अच्छा हुआ घड़ा फूट गया, सो ऐसा गुलाम है, इसकी वजह से तो आप मेरे घर पे आए, अब इसको माफ करना दूर, इसको आजाद कर दिया मैं, इसको आजाद कर दिए, अपने जायदाद में से हिस्सा भी दिए, सिर्फ एक बात पे सरकार को घर लेके आए, सरकार को घर घर लेके आए। तो बात यह है उजीबु दावत अद्दा दान, मसला कुछ मिलने न मिलने का नहीं है, उनकी तवज्जो का है। आप घर आए सलाम करें, बस राम को आदत कर दिया, मटका जाए दो वक्त जाए दो, सब कुर्बान, सारी दुनिया कुर्बान, क्या मटके की हैसियत है? अल्लाह बंदे से क्या चाहता है पहले से मुंतजिर है। तो ये बात अर्ज कर रहा था, कोई बड़ी शख्सियत हमारी तरफ आके हमारा हाल पूछे, क्या है तुम्हारा हाल, क्या आलम होगा? अल्लाह तबारक व ताला बंदे के दुआ का मुंतजिर है, वो कब हाजत को लेके मेरी बारगाह में आता ये देखता है, वो हाजत पूरी हुई नहीं हुई हमें ताल्लुक नहीं। जब भी दुआ के लिए हाथ उठाए बेगर्ज होकर दुआ करें, अल्लाह सुन रहा है मेरे तरफ मुतवज्जे है, बस दुआ के बाद हिसाब नहीं करना, दुआएं 10 करा कितने मिले उसके लिए कराज नहीं, मैं दुआ का मकसद वो शय हासिल होना नहीं है, वो शय हासिल होना नहीं है, क्या है? उजीबु दावत दाई दादानी, जब पुकारने वाला पुकारता है तो मैं सुनता हूं, मैं जवाब देता हूं, जवाब को पहले रख दिए। अब इसमें एक और बात, जब कोई पुकारने वाला पुकारता है तो जो जवाब देने वाला होता है पहले वो सुनता फिर जवाब देता, सुनने का लफ्ज होना पहले, वो नहीं सुना तो जवाब कैसे देगा? पुकारने वाला पुकारा तो जिसको पुकार रहा है उसके लिए अब दो मरहले है, दो स्टेजेस है, एक पहले सुनना फिर जवाब देना। जब पुकारने वाला पुकारता है ये आयत ये में ये होना था अब कि जब पुकारने वाला पुकारता है तो मैं सुनता हूँ फिर जवाब देता हूँ, सुनता हूँ निकाल दीजिए वो लफ्ज कहीं को दरमियान में, ताकि बंदा जवाब के लिए और ज्यादा इंतजार करना ना पड़े, इसलिए सुनने का लफ्ज ही निकाल देंगे। बस तू पुकारने की जरूरत है, सुनने को भी यहां जिक्र करना मुनासिब नहीं समझा, बल्कि जवाब को ला के रख दिया, जवाब देता हूं जी बुदा, बस जवाब ले लो, सुनने का लफ्ज ही नहीं। ये दूरियां खत्म कर रहे मौला, ये पूरी आयत में बंदे और मौला के दरमियान जो दूरियां हैं वो पूरे खत्म कर रहे, जितना हो सके गुर्बत के जो जो हदें हैं उन तमाम हदों को क्रॉस कर दिए। अब इतना करीब आके बैठे, अब इसको परेशान होने की जरूरत है? अब अगर ऐसे परवरदिगार को रखने वाला बंदा परवरदिगार को छोड़ के
बहरे से मांगने गया तो मखलूक से मांगने जाते, उसको वो जो बहरा है उसको दस खुद बोलना पड़ता, अल्लाह को एक से दस खुद बोलने की जरूरत नहीं। क्यों? सुनने का मसला ही नहीं है, डायरेक्ट जवाब का मसला है। सुनने का मसला आया तो सुने नहीं सुने बार बार बोलना होगा। अल्लाह चाहता ये है बंदे से, बस बस बंदे अल्लाह के ऐसे हैं, वो जिंदगी भर दुआएं करते हैं, अल्लाह कबूल नहीं करता। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारत फरमाया, इशारत फरमाया कि एक बंदा ऐसा है अल्लाह का, अल्लाह की बारगाह में दुआ कर रहा, करते करते एक ही दुआ करते करते 70 साल गुजर गए, अब तक दुआ कबूल नहीं। एक दिन फरिश्ते अल्लाह की बारगाह में सिफारिश कर रहे, फरिश्ते बेनफ्स मखलूक है, वो किसी की सिफारिश करते नहीं, उनको जरूरत भी नहीं है, और रहम नहीं आता उनको, रहम करने वाली रहम का ख्याल आने की मखलूक नहीं है वो, किसी क्रिटिकल पोजीशन को देख के जैसे हमारे दिल में रहम आता, अरे ऐसा हो गया क्या, ऐसा नहीं होना, वो उनके अंदर नहीं आया, उनके अंदर वो नफ्स नहीं है, वो तबीयत नहीं है, उनको गुस्सा भी नहीं आता, खुशी भी नहीं होती, ऐसी मखलूक है। ऐसी मखलूक को तरस आ गया, फिर अल्लाह 70 साल से पुकार रहा है, दे देंगे वो, क्या बात है क्यों नहीं दे रहे, उसके नाम आमाल में गुनाह भी नहीं है, गुनाहगार भी नहीं है, आपका बंदा है, आपके लिए 70 साल से मांग रहा है, क्या बात है नहीं दे रहे हो। ऐ फरिश्तों मुझे भी मालूम है, मुझे भी मालूम है, क्या करूं, अगर वो जो पूछ रहा है अगर मैं वो दे दूं तो वो दुआ करना छोड़ देगा, मुझे उसका मांगना अच्छा मालूम हो रहा है, उसका मांगना जो हाथ उठाकर मांग रहा है मुझे उस अदा से मोहब्बत हो गई है, अगर दे दूं तो कहीं उसके हाथ नीचे ना उतर जाए, इसलिए इंतजार कर रहा हूं, मांगते जा। उसी हालत में उसका विसाल हो गया। सरकार तो आलम साहब फरमाते सियामत के दिन जब ये बंदा आएगा, जो गुजरा पहले वो बताया, अब जो गुजरने वाला है वो बता रहे, जो गुजरा वो भी हुजूर नहीं देखे, अब जो गुजरने वाला है वो भी कोई नहीं देखे, पहले जमाने का है वो। कियामत के दिन जब वो बंदा मीजान पे आएगा तो अल्लाह तबारक व तआला पूछेंगे, ऐ बंदे तू जिंदगी भर ये दुआ मांगा मैं कभी नहीं दिया, यकीनन मैंने तेरे साथ जुल्म किया, अल्लाह बोलेगा मैं तेरे साथ ज्यादती करा, तो बंदा कहेगा अल्लाह तू जुल्म करने वाला नहीं है, तू उस चीज से पाक है। ये देखो मसला कह कर रहा, अल्लाह बोले मैं तुझे देना था मगर नहीं दिया, मेरा वादा था मैं दूंगा मगर नहीं दिया, इसकी वजह ये थी कि तेरे दुआ करने का अंदाज अच्छा मालूम होता था, लिहाजा 70 साल जो पूछा था तू वो सारा मिला के आज जो मांगना चाहता है मांग ले, आज तू जो पूछना चाहता है पूछ, मैं आज देने के लिए तैयार हूं, आज अब इंतजार नहीं करवाऊंगा। तो बंदा देखो ये आशिक लोग है, वो कहेगा कि अल्लाह मुझे कुछ नहीं होना, फिर दुनिया को बना फिर मुझे भेज, ऐसे ही मैं मांगते रहूंगा, मुझे उस अदा से मांगने की तौफीक अता फरमा जिस अदा से तू खुश होता है, वो भी तो तेरी तौफीक है, वो भी तो आपकी तौफीक है, वो अदा से मांगने की तौफीक अता फरमाइए, इससे बड़ी उम्र दो, मैं मांगते रहूंगा, मांगते मांगते थक जाऊं, मेरे हाथ टूट जाए गिर जाए मगर हरगिज ना देना, अब जब आऊंगा ना फिर यही बोलो, ऐ बंदे मैं तुझे नहीं दे सका, देने का वादा किया था नहीं दे सका, आज आया है, आज जो चाहता है मांग ले, मैं तुझे तो 70 साल जो अदा पसंद आ रही थी आज मैं इस अदा पर जो तू पूछ रहा है कि आज शाह ना मांग ले 70 साल दुआओं को कुर्बान कर दिया तेरी एक अदा पर। हैदराबाद के एक बहुत बड़े शायर है शहीन शाह रुबाइयात अमजद हैदराबादी, उनका एक मशहूर शेर है, हर चीज मुसब्बिबे सबब से मांगो, मिन्नत से खुशामद से अदब से मांगो,
क्यों गैर के आगे हाथ फैलाते हो तुम, बंदे हो अगर रब के तो रब से मांगो। बंदे हो अगर रब के तो रब से मांगो, ये एक अजीब फन है। ये दुआ अल्लाह के खजानों से लेने की कुंजी है, अल्लाह के खजाने से लेने की कुंजी है। ये कुंजी जिसके हाथ लग गई ना, ये एक आर्ट है। आपको मालूम ये जो मांग लेने वाले हैं ना, उन लोगों की एक यूनियन है, बाजाबता वो ट्रेंड होते उसमें, उनको ट्रेनिंग दी जाती है ऐसा मांगना। मैं पढ़ा, ये पढ़ के बोल रहा हूँ, मैं एक इसमें पढ़ा, मैं एक कालम पढ़ा मैं उसमें, हैरत हुई। ये एक फन है, सिखाया जाता ऐसा मांगना, ऐसा मांगना, ऐसा मांगना। बाज लोग मांगते ही सामने वाले का दिल एकदम कंजूस से कंजूस आदमी का दिल भी नरम हो जाता, एक रुपया तो भी तेजी नहीं बोलते, छोड़ता नहीं, छोड़ता नहीं। असल में ये चीज इस तरह ट्रेन करने की नहीं है, इंसान की फितरत में है, वो इंसान की फितरत में है। बच्चे से सीख सकते हो, बच्चा अम्मा के पास गया, एक रुपया दे, हुआ नहीं है जाओ, जाता नहीं, मारे तो भी नहीं जाता, न मंगना छोड़ता, न किसी और के पास जाके मांगता, किसी दूसरे के पास जाके भी नहीं मांगता और मांगना भी नहीं छोड़ता। एक चीज नहीं मिली, बंदा क्या करना, फिर मांगना, मांगते रहना, नहीं दे रहना वो उनका काम है, वो उनके ऊपर है इल्जाम, नहीं दिए तो, मैं नहीं मांगा तो मेरे ऊपर इल्जाम है। तू कहीं को नहीं मांगा, उन्हें पूछते, अब ये मांग लिया, अब अपना काम हो गया, बेफिक्र, दुआ एक बार बोल दिया अल्लाह से, अब बेफिक्र है, मांग दिए हम मांग दिए, अब ये चीज मिलना तो मिलना, जिस शक्ल में पूछा उस शक्ल में मिलना, या जिस शक्ल से वो देना चाहते हैं उस शक्ल में मिलना, दुनिया में मिलना या आखिर में मिलना तो कन्फर्म है। अगर नहीं दिए तो उनके फेल में नक्श आ जाएगा, उनके वादे में खलल आ जाएगा, वो कभी नहीं हो सकता। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाह फरमाते हैं, मन लम यदुल्लाह यग़ज़िब अलैहि, जो अल्लाह से नहीं मांगता ना, दुआ नहीं करता ना, अल्लाह उसके ऊपर बहुत गुस्से में होते। सबसे नापसंदीदा आदमी बंदा कौन है, जो अल्लाह से मांगता नहीं, सब कुछ रहने के बावजूद भी मांगना, सब कुछ रहने के बावजूद भी हमारे कोई चीज कमी नहीं है तब भी मांगना, तब भी मांगने के वास्ते कुछ भी है, बहुत है मांगने के वास्ते, तब भी मांगने के वास्ते। अगर सब कुछ मिलने के बाद भी मांगने की अगर जरूरत नहीं है तो आखा है, जो जहां जिंदगी में कभी दुआ नहीं करते थे, हुजूर को किसी चीज की जरूरत थी, कसरत से जो दुआ करने वाले, हुजूर जितना कसरत से दुआ करते थे कोई नहीं करा, हालांकि हर नेमत बतौर अतम और अकमल हुजूर को ही मिली, उसके बावजूद सबसे ज्यादा मांगने वाले, कायनात को गनी बनाने वाले, कायनात के मुख्तार, हर इख्तियार हासिल होने वाले, सबसे ज्यादा दुआ करने वाले हुए। एक फकीर एक बादशाह के पास आया कुछ लेने के वास्ते, आके देखा तो बादशाह नमाज पढ़ के दुआ कर रहा, बादशाह दुआ कर रहा, वो देखा, देख के वापस जाने लगा, नमाज पढ़ के देखा, अरे कोई आया है देखो, बोले नहीं कुछ मांगने के वास्ते आया था, फिर वापस कहीं को जा रहा, मिल जाएगा, नहीं मिला, फिर कहीं को चले जा रहा, मैं तेरे पास इसलिए आया कि तेरे पास सब कुछ है, अब आके देखा तो तू खुद किसी और की बारगाह में हाथ उठा के है, तो मैं भी उस बारगाह की तरफ जा रहा हूं जिस बारगाह में बादशाह भी हाथ उठाते हैं, तेरे पास क्यों आना, तेरे पास आने की क्या जरूरत है, तू जिसके पास मांग रहा ना, मैं उसके पास जाके मांगता हूं, जिसके पास तू मंग मंग के बादशाह बनाना, उसके पास जाके मांगता हूं, फिर मैं भी बादशाह बनने जा रहा हूं, तेरे पास मांगे तो क्या देता, दो टके दे, दो चार चीज देता, फकीरी दूर नहीं होती। उसके पास मांगने जा रहा हूं जिसके पास मांगने वाला, जिसका मांगता फिर सारी कायनात को नवाजने वाला बन जाए, ये बात थी। तो ये दुआ मांगने का मतलब हाथ उठा के नहीं है,
हाथ उठा के जरूरत नहीं। हाथ उठाने का एक मसला अलग है, वो एक कैद है उसमें। जब भी हाजत आई दिल से रुजू होना, ये दुआ का मसला लाने से पहले अल्लाह अपना पता दे दिए, काम मांगना बता दिए, करीब करीब हूं पता दे के बोले मेरे से मांगना कब है, एड्रेस दे देना पहले, कुछ जरूरत है तो मेरे पास आओ। पहले कार्ड दे के बोलते, अरे ये मेरा विजिटिंग कार्ड है, मेरा एड्रेस में फोन नंबर सब है, ये देख लो आप, जब कोई जरूरत है तो आ जाओ। कार्ड और नहीं दिए, कुछ भी जरूरत है तो आ जाओ मेरे पास, बोले चले गए। कहाँ रहते आप मालूम नहीं ना, कैसा लेना, इसलिए पहले इतनी करीब पता दे दिए, पता दे दिए, बता दिए, ऐसा पता दिए कि कोई पता, कोई पता उसके लिए खास नहीं है, पता ऐसा दिए कि तुम्हें तलाश करने की भी जरूरत नहीं है, जब जरा तवज्जो दो तो तुम मुझे पालोगे, ऐसा पता दिए, ढूंढने की जरूरत नहीं। घर ढूंढते जाओ, फोन करो तो फोन नहीं लगता, जब देखते कि बंद कर देता है, फोन करा है, बोल के गया ना, कुछ पूछने के बाद फोन करा, उन्होंने बोल रहे तुम ढूंढने की जरूरत नहीं, करीब रहे तुम और मैं इंतजार करते हो तुम दिन रात, फोन कट करने का मसला नहीं है, आज नहीं कल देंगे बोल के नहीं, मैं खुद इंतजार करते रहता हूँ और मेरा शौक है तुम्हारे को देना, तुम्हारे को दे के फख्र करता हूँ मैं, तुम नहीं मांगे तो गुस्सा आता, कितना फर्क है, कैसे ही अल्लाह, अल्लाह को नहीं पहचानी इसलिए परेशान, दे दिए तो चले जाता हूँ, वो करे तो चले जाता हूँ, मौला मिलने के बाद क्या गया तो क्या है, क्या गया तो क्या है कुछ। अब हमारी मिसाल ऐसी है ना, हमें कुछ आता ना कुछ जाता, ना कुछ लेने के हम लायक है ना देने के लायक है, अपना कुछ भी नहीं है ना, अपना कुछ भी नहीं है, कुछ लिए छोड़ के जाते हैं चल के, लेके नहीं जाते, या तो वो चीज़ चली जाती खराब हो जाती, या तो हम खराब हो जाते, या तो घर बन लिए घर हमारे जीते जी खराब हो जाता गिर जाता, या तो घर अच्छा थे हम चले जाते, हम किसी को दिए किसका किसके बाप का देंगे, हमारा कुछ भी नहीं है, तने तन्हा आए एक तागा भी नहीं लेके आए, अब वैसे ही जाते। अब इज्जत के नफ्स के वास्ते, शराफत इंसानियत के वास्ते कफन पहना के भेज रहे, वरना उसकी भी ज़रूरत नहीं है, मट्टी में डालने वाले के वास्ते नया कपड़ा लाकर इतर वगैरह लगा कर क्या क्या ज़रूरत है उसको मट्टी में फेंकने के वास्ते, नहीं है ना कुछ भी। वहाँ अगर इज्जत है इसकी, वहाँ अगर मकाम है, ये कफन कुछ भी नहीं, वो बोलता अगर नहीं को कह रहे तो अरे तुम मेरे क्या पहना रहे, मेरे लिए कौन से चीज़ का इंतजाम होंगे, वाह मीटर 40-50 रुपए का तुम कफन बना रहे हो, वहाँ हरीर का बिस्तर मेरे लिए इंतजार कर रहा है। इसीलिए सरकार ने तो आलम निशा फरमाया, जब कोई शख्स इंतकाल कर जाए तो फौरन उसको उसके ठिकाने तक पहुँचा दो, उसकी तजहीज और तकफीन में जल्दी करो, उजलत करो, क्यों बद्दुआ देगा वो तुमको, वो थोड़ा मामूली कफन पहनाने के वास्ते इतने देर मुझे, वो बड़ी नेमत से महरूम रखे तुम, वह हरीर के बिस्तर नजर आ रहे हैं उसको, जन्नत के खुशबू वहां इंतजार कर रहे हैं, या वो मामूली मजमू 96 है ना लगाते ना, वो 2-4 लख लेके बैठ के 150 रुपए का भी नहीं रहता हो, वहां जन्नत का मुश्क अंबर है इसके वास्ते, उनकी शान है। तो बात यह है, अल्लाह तबारक व तआला बंदे से चाहता क्या है, जब कभी हाजत पैदा हुई तो बंदा पलटना मौला की तरफ, पूछना मैं नहीं कर सकता आप देना है, उन्हें वो चाहते हैं, उन्हें उसके लिए इंतजार में है, उस एक काम के वास्ते सारे फरिश्तों को हटा दिए, फरिश्तों से दिलचस्पी नहीं है, मैं तेरे करीब हूं बोल रहे, मिट्टी के पुतले से बोल रहे तेरे करीब हूं, उनको बोल रहे तुम नूरानी मखलूक है, बता रहे तुम नूर से पैदा हुए बोल रहे, मगर करीब तो नहीं भाई, करीब उसके फिर नूर से पैदा हो गए क्या पैदा हुआ, अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी, समझे तो ये नूर का भी नहीं है नार का भी नहीं है, ये कुछ और है, मौला करीब है तो उसको क्या बोलेंगे, क्या मकाम दे सकेंगे, क्या तय करेंगे, जैसा राबता है वो मकाम है, कोई समझ नहीं सकते। हाजत आई जो भी फौरन रुजू, ये मसला है क्या करेंगे,
आपके हवाले है, आप मैं नहीं कर सकता, मैं मजबूर हूं, एक बार बोल दो। अल्लाह तबारक व तआला जो जवाब देता ना, उसका पहला असर यह होता कि बंदा मौला को बोल दिया तो बेफिक्र हो जाता, उसके दिल से उस चीज की फिक्र मौला ले लेते, मुतमईन रहता। अब मौला को बोल दिया, अब तो हो जाता काम, कैसा भी हो जाता, हो जाता। बोल वो सोने वाला नहीं, वो बात बोल के उड़ाने वाला नहीं, वो नहीं आने वाला नहीं, वो तो तैयार है, पहले सुकून दे देता दिल को, बंदा मुतमईन रहता मौला को बोल दिया। बोल तो इंशाल्लाह आगे और इसमें है और वक्त में फिर इंशाल्लाह क्या मौला बात देते आगे इस आयत को और आगे बढ़ाएंगे। अल्लाह से दुआ करता हूँ जो कुछ कहा गया सुना गया अमल की तौफीक अता फरमा, हमारे हाल पर रहम फरमा, करम फरमा, तुझे वास्ता है तेरे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, बिरहमतिक या अरहमर रहीमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।